बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम अपने सब्जेक्ट रियल एनालिसिस 1, जिसका कोर्स कोड है MTH 321, में लेक्चर नंबर 5 को स्टडी करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम स्टडी करेंगे टू रियल नंबर्स के लिए, ये प्रूव करेंगे देयर इज ए पॉजिटिव इंटीजर एन सच दैट एन एक्स इज ग्रेटर देन वाई। डियर स्टूडेंट, इस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को आर्शमीडियन प्रॉपर्टी कहते हैं। डियर स्टूडेंट, जो सेकंड रिजल्ट आज के इस लेक्चर में हम स्टडी करेंगे वो ये है कि बिटवीन एनी टू रियल नंबर्स, एक्स इज आर बिलोंग्स टू आर मीन्स ए रियल नंबर, वाई बिलोंग्स टू आर मीन्स ए रियल नंबर, and x is less than y, there is an order relation between x and y, then there exists a rational number p such that this p lies in between x and y. So this is the main second theorem which we will discuss today. डियर स्टूडेंट्स, हम चंद एक डेफिनेशंस को इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। हम मैट्रिक्स स्पेस डिफाइन करेंगे किसी नॉन एम्प्टी सेट पर और चंद एक एग्जांपल्स उसकी कंसीडर करेंगे। डियर स्टूडेंट, हम नेबरहुड ऑफ ए पॉइंट इन ए मैट्रिक्स स्पेस हम डिफाइन करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, फिर हम लिमिट पॉइंट ऑफ ए सेट डिफाइन करेंगे। एंड डियर स्टूडेंट्स, हेयर इज द फर्स्ट रिजल्ट। डियर स्टूडेंट, स्टेटमेंट ऑफ द थ्योरम इज x is a real number, y is a real number, and x is greater than 0. So these are three informations. If this happens, if then statement hai, conditional statement hai, if then, agar aisa hua, to phir kya hoga? Then there is a positive integer n such that n x is greater than y. Dear student, is property ko आर्शमीडियन प्रॉपर्टी कहते हैं। ए आर सी एच आई एम ई डी ई ए एन, आर्शमीडियन प्रॉपर्टी बोलते हैं। राइट डियर स्टूडेंट, so you have to remember that Archimedean property is ke for any two real numbers where x is greater than 0, x is an element of R, it means this is a real number, y is a real number, further x is greater than 0, it is a positive real number, it is not 0, it is not less than 0, it is greater than 0, then what happens? There is a positive integer n, so n will be belonging to 1, 2, 3 and so on. Isme se koi positive integer hoga jisko hum इस सेट n के साथ राइट डाउन करते हैं, तो क्या रिलेशन होल्ड करेगा? रिलेशन ये होल्ड करेगा कि फिर n x जो है इट विल बी ग्रेटर देन y। ओके डियर स्टूडेंट, यू हैव टू रिमेंबर दैट दिस प्रॉपर्टी ऑफ रियल नंबर्स इज कॉल्ड आर्शमीडियन प्रॉपर्टी ऑफ रियल नंबर्स, Archimedean property of real numbers. Right, dear students? Here we have a real line. Right, dear students? On the real line, here we have 0, here we have 1, we have 2, we have 3, and going up to infinity, on the left side, minus 1, minus 2, minus 3, and so on. डियर स्टूडेंट, x इज ग्रेटर देन 0, x जो है वो इस 0 से ऑनवर्ड के ऊपर लाई करता है, इट इज हेयर समवेयर x, y कैन बी एनीवेयर, y कैन बी एनीवेयर, इट कैन बी ऑन द लेफ्ट ऑफ 0, इट कैन बी ऑन द राइट ऑफ 0, फॉर एग्जाम्पल इफ y इज समवेयर हेयर तो देन
obviously we can find n is equal to 1 such that 1 into x is greater than y. Right, dear student? But if this y is on the right of x, suppose this is the situation. Here we have 0, 1, 2, 3, 4. Here we have somewhere x and y is somewhere here. Right, dear student? Then we can find an x belonging, we can find an n belonging the set of positive integers such that this n into x will become greater than y. Although here x is less than y, but Archimedean property says that we can find a positive integer n such that this nx will become greater than y. Right, dear students? So this is what we need to prove in this theorem. Okay, this is what we need to prove in this theorem. Let's start the proof. Okay, dear students, here remember we are given with number 1, x belongs to R, is a real number. Number 2, y belongs to R, is a real number. Number 3, x is greater than 0, x is greater than 0, x is greater than 0. So then there exist n belonging n such that this nx is greater than y. Okay, so let's start proof. The statement started with f. We will let x belongs to R, y belongs to R, and x is greater than, right, 0. We will prove that there exists n belonging n, the set of positive integers, such that this nx is greater than y. Okay, we will prove this. Assume contrary, that is, let there is no such n for which nx is greater than y. Let nx is less than or equal to y for every n n belonging n. Okay, we construct a set A with the elements nx such that x belongs to R, x is greater than 0, and n varies over this set of natural numbers. Right? Now, this nx is less than y for every n. This implies y is an upper bound of this set A, because every element of the set A is less than y. It means y is an upper bound of this set A. Okay?
किसी भी सेट की अपर बाउंड जो होती है वो उस सेट के तमाम एलिमेंट से ग्रेटर होता है. ऐसा नंबर जो उस सेट के तमाम एलिमेंट से ग्रेटर हो वो उस सेट की अपर बाउंड कहलाता है. अब वाई चूंकि तमाम एन एक्स से ग्रेटर है लिहाजा वाई इस पूरे सेट ए की अपर बाउंड होगा. तो दिस इंप्लाइज ए इज बाउंडेड अबव सबसेट ऑफ आर. राइट डियर स्टूडेंट्स, इट मीन्स दिस ए इज अ बाउंडेड अबव सबसेट ऑफ आर. ऐसा सेट जिसकी अपर बाउंड एग्जिस्ट करती हो वो बाउंडेड अबव सेट कहलाता है. राइट डियर स्टूडेंट्स, अब चूंकि ये बाउंडेड अबव सबसेट ऑफ आर है और आर हमारे पास द सेट ऑफ आर रियल नंबर्स इज एन ऑर्डर्ड सेट जिसमें लीस्ट अपर बाउंड प्रॉपर्टी होल्ड करती है. आपको याद है कि जब भी आर में बाउंडेड अबव सबसेट लेंगे तो उसकी लीस्ट अपर बाउंड भी आर के अंदर एग्जिस्ट करेगी. इस बात को लीस्ट अपर बाउंड प्रॉपर्टी कहते हैं. राइट तो चूंकि ये बाउंडेड अबव सबसेट ऑफ आर है, दिस इंप्लाइज सिंस लीस्ट अपर बाउंड प्रॉपर्टी होल्ड्स इन आर. डियर स्टूडेंट, इसका यह मतलब है जब मैं ये कहता हूं ना कि लीस्ट अपर बाउंड प्रॉपर्टी होल्ड्स इन आर, इसका मतलब यह है कि आर के अंदर जो भी बाउंडेड अबव सबसेट लेंगे उसकी लीस्ट अपर बाउंड भी आर के अंदर आएगी. अब डियर स्टूडेंट्स, चूंकि ए इज बाउंडेड अबव सबसेट ऑफ आर, तो देयरफोर लीस्ट अपर बाउंड of the set A exists in R. Okay, हम assume कर लेते हैं let alpha be the least upper bound of the set A. आपको याद है कि least upper bound को हम supremum भी कहते हैं. Supremum of the set A, okay, where this alpha is a member of R, right, dear students? Okay, so ये set A जो है, चूंकि इसके elements less than Y हैं, इसके elements किस type के हैं, dear students? NX type के हैं, और NX जो है वो less than Y है, right? Less than or equal to Y. It means कि Y is upper bound of the set A. अब y जिस वक्त अपर बाउंड ऑफ द सेट a है तो इसका मतलब यह है कि a इज बाउंडेड अबव सबसेट ऑफ r. अब अगर बाउंडेड अबव सबसेट ऑफ r है तो r की लीस्ट अपर बाउंड प्रॉपर्टी यह हमें बताती है कि फिर इस सेट a की लीस्ट अपर बाउंड r में एग्जिस्ट करेगी. हमने फर्ज कर लिया है कि वो लीस्ट अपर बाउंड अल्फा है. राइट डियर स्टूडेंट, अब चूंकि हमारे पास x ऑलरेडी ग्रेटर देन जीरो है तो इसका मतलब यह होगा कि अल्फा माइनस x इज लेस देन अल्फा. ओके, बिकॉज x इज ग्रेटर देन जीरो. ओके, अब चूंकि अल्फा हमारे पास लीस्ट अपर बाउंड है, अल्फा चूंकि a की लीस्ट अपर बाउंड है तो ये छोटी से छोटी अपर बाउंड है. लीस्ट अपर बाउंड मींस छोटी से छोटी अपर बाउंड है. इससे स्मॉलर एलिमेंट ए की अपर बाउंड नहीं हो सकता. अगर इसे स्मॉलर एलिमेंट ए की अपर बाउंड हो तो फिर इसे लीस्ट नहीं होना चाहिए, फिर स्मॉलर को लीस्ट होना चाहिए. राइट डियर स्टूडेंट, तो दिस इंप्लाइज अल्फा माइनस एक्स इज नॉट एन अपर बाउंड
ऑफ द सेट ए, राइट डियर स्टूडेंट, ये अपर बाउंड नहीं है। अब अगर ये अपर बाउंड नहीं है तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर ये सेट ए के किसी एलिमेंट से स्मॉलर एलिमेंट है। अगर तो तमाम एलिमेंट से बड़ा हो, अगर अल्फा माइनस एक्स ए के तमाम एलिमेंट से बड़ा हो, तो फिर इसे अपर बाउंड होना चाहिए। ये अपर बाउंड नहीं है। अगर ये अपर बाउंड नहीं है तो इसका मतलब है कि ये ए के किसी एलिमेंट से छोटा है। तो दिस इंप्लाइज देयर एग्जिस्ट सम एम एक्स बिलोंगिंग ए फॉर एम बिलोंगिंग एन सच दैट दिस अल्फा माइनस एक्स विल बी लेस देन एम एक्स। ओके डियर स्टूडेंट, मैं आपको ये बात दोबारा बताता हूं कि चूंकि अल्फा जो है वो लीस्ट अपर बाउंड है ऑफ द सेट ए, इसका मतलब ये हुआ कि अल्फा इज अपर बाउंड ऑफ द सेट ए, एंड दूसरी बात यह है कि अल्फा से छोटा एलिमेंट, अगर अल्फा से मैं एप्सिलॉन भी माइनस कर लूं, नेग्लिजिबल स्मॉल क्वांटिटी भी माइनस कर लूं, यानी अल्फा से स्मॉलर एलिमेंट आ गया, इज नॉट एन अपर बाउंड ऑफ द सेट ए, राइट डियर स्टूडेंट। जब ये दो बातें पूरी होती हैं तो फिर ये लीस्ट अपर बाउंड बनती है। अब चूंकि अल्फा हमारे पास एक ही लीस्ट अपर बाउंड है, लिहाजा अल्फा माइनस एक्स चूंकि अल्फा से छोटा है, लिहाजा अल्फा माइनस एक्स जो है वो अपर बाउंड नहीं होगी, इज नॉट अपर बाउंड ऑफ द सेट ए। अब अगर ये अपर बाउंड नहीं है तो इट मींस कि ये ए के तमाम एलिमेंट से बड़ा एलिमेंट नहीं है। इसका मतलब है कि फिर अल्फा माइनस एक्स ए के किसी एलिमेंट से छोटा है। ओके, अगर मैं इस एक्स को राइट साइड पर ले जाऊं डियर स्टूडेंट्स, तो ये हो जाएगा हमारे पास कि अल्फा इज लेस देन एम एक्स, और जब इस एक्स को मैं राइट साइड पर लाऊंगा तो ये हो जाएगा प्लस एक्स। ओके डियर स्टूडेंट्स, दिस कैन बी री रिटन एज अल्फा इज लेस देन एम प्लस वन इंटू एक्स, मैंने एक्स को कॉमन कर लिया है। डियर स्टूडेंट्स, आप जानते हैं कि एम जो है वो हमने सेट ऑफ नेचुरल नंबर में से लिया है, इज ए पॉजिटिव इंटीजर। तो फिर जब इंटीजर्स के अंदर एक और हम पॉजिटिव इंटीजर में वन ऐड कर देंगे तो वो भी हमारे पास पॉजिटिव इंटीजर रहेगा, राइट डियर स्टूडेंट। तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर एम प्लस वन एक्स जो है ये एन एक्स टाइप का एलिमेंट है और ये ए का एलिमेंट है, चूंकि इस किस्म के तमाम एलिमेंट्स ए के अंदर मौजूद हैं। क्यों? ए हमने जो सेट कंस्ट्रक्ट किया है उसके एलिमेंट्स किस किस्म के हैं? उसके एलिमेंट्स हैं एन एक्स, जहां पर एक्स ग्रेटर देन जीरो हो, और एन जो है वो कोई भी पॉजिटिव नेचुरल नंबर हो, कोई भी पॉजिटिव इंटीजर हो, राइट। अब चूंकि ये पॉजिटिव इंटीजर है लिहाजा ये एन एक्स टाइप का एलिमेंट है, जो भी एलिमेंट एन एक्स टाइप का होगा वो एक एलिमेंट होगा, लिहाजा ये वाला एक एलिमेंट है। अब अल्फा जो है वो एक एलिमेंट से लेस हो गया है, इस इनइक्वालिटी का नाम मैं वन रख लेता हूं। डियर स्टूडेंट, इस इनइक्वालिटी में अल्फा जो है वो एक एलिमेंट से लेस हो गया है, दिस इज एन एलिमेंट ऑफ ए। ओके, तो दस
अल्फा लेस देन एम प्लस वन एक्स कॉन्ट्राडिक्ट्स द फैक्ट दैट अल्फा इज इक्वल टू लीस्ट अपर बाउंड ऑफ ए. ठीक है, जो लीस्ट अपर बाउंड होती है वो अपर बाउंड होती है. ठीक है, जैसा कि यहां पे बताया दो बातें होती हैं, अपर बाउंड होती है. अब अपर बाउंड है तो तमाम एलिमेंट से ग्रेटर होना चाहिए. यहां पर हमारे पास आ गया कि अल्फा एक एलिमेंट से लेस है, तो लीस्ट अपर बाउंड उस सेट के किसी एलिमेंट से लेस नहीं हो सकती. अगर लीस्ट अपर बाउंड उस सेट के किसी एलिमेंट से लेस हो तो इट मीन्स इट इज नॉट एन अपर बाउंड. तो लीस्ट अपर बाउंड होने के लिए सबसे पहले उसे अपर बाउंड होना चाहिए. सो डियर स्टूडेंट, ए कंट्राडिक्शन टू द फैक्ट दैट अल्फा इज लीस्ट अपर बाउंड ऑफ ए, हेंस इसका मतलब है आवर एजम्पशन इज रॉन्ग. डियर स्टूडेंट्स, क्या थी एजम्पशन हमारी? हमारी एजम्पशन ये थी कि एन एक्स जो है दैट इज लेस देन वाई और इक्वल टू वाई, ये हमारी एजम्पशन थी. ये रॉन्ग है. तो फिर डियर स्टूडेंट्स करेक्ट क्या है? तो दिस इम्प्लाइज, तो फिर जो चीज करेक्ट है वो ये है कि एन एक्स इज ग्रेटर देन वाई, राइट? ओके, सो दिस कंप्लीट्स द प्रूफ. राइट डियर स्टूडेंट्स, इस प्रॉपर्टी को मैंने आपको बताया है कि आर्शमिडियन प्रॉपर्टी कहते हैं. ए आर सी एच आई एम ई डी ई ए एन, आर्शमिडियन प्रॉपर्टी. राइट डियर स्टूडेंट्स, ये क्या है डियर स्टूडेंट्स, कि जब भी एक्स और वाई हमारे पास दो रियल नंबर्स हों, इनमें से एक रियल नंबर जो है वो ग्रेटर देन जीरो हो, तो देन होता यह है कि एग्जिस्ट करता है पॉजिटिव इंटीजर. ओके, दिस सेट ऑफ नेचुरल नंबर इज द सेट ऑफ एलिमेंट्स 1, 2, 3, इसमें से कोई एक इंटीजर एग्जिस्ट करता है. और क्या रिलेशन होल्ड होता है कि एन इस पॉजिटिव रियल नंबर से जब मल्टीप्लाई करते हैं तो वो वाई से ग्रेटर हो जाता है. सो दिस प्रॉपर्टी इज कॉल्ड आर्शमिडियन प्रॉपर्टी ऑफ रियल नंबर्स, आर्शमिडियन प्रॉपर्टी ऑफ रियल नंबर्स. राइट डियर स्टूडेंट्स, लेट्स गो फॉर द सेकेंड थ्योरम. डियर स्टूडेंट्स, इस सेकेंड थ्योरम में हमें यह बताया गया है कि बिटवीन एनी टू रियल नंबर्स, एनी टू रियल नंबर्स, देयर एग्जिस्ट ए रैशनल नंबर. ठीक है, इस स्टेटमेंट को इस तरह से भी राइट डाउन किया जा सकता है कि प्रूव दैट between any two real numbers there exist a rational number. ओके डियर स्टूडेंट, दिस थ्योरम कैन बी रीस्टेटेड इन दिस फॉर्म एज वेल. सो हियर डियर स्टूडेंट्स, हमें कहा गया है कि एक्स इज अ रियल नंबर, इफ एक्स इज अ रियल नंबर, वाई इज अ रियल नंबर. एक्स बिलोंग्स टू आर मीन्स
x is a real number, y belongs to R mean y is a real number and x is less than y, इनके दरमियान ये रिलेशन है x is less than y, then there exists a p belonging q, p belonging q means there exists a rational number such that this rational number p lies in between x and y, okay, this rational number p lies in between x and y. Dear students, आपको याद है, remember, that rational numbers are denoted by this set Q and they are of the form P over Q where PQ are integers. Integers means belongs to Z, the set of all integers, and Q is not equal to 0, and their greatest common divisor, their GCD, is equal to 1. So such kind of numbers are called rational numbers. These are real numbers. Rational numbers are real numbers. Dear student, हम इनकी इस property को भी जानते हैं कि अगर इनको decimal form में represent किया जाए तो decimal के बाद finite number of digits appear करते हैं और expression terminate कर जाता है, या decimal के बाद non terminating but repeated expression exists करता है, यानी decimal के बाद repeated non-terminating expression आता है, और अगर decimal के बाद non-repeated, non-terminating हो, तो ऐसे numbers को फिर irrational number कहते हैं, तो ये rational number और irrational number togetherly, rational number Q, union irrational numbers Q dash, ये दोनों मिलकर set of real numbers बनाते हैं, ओके okay? ये सारे के सारे रियल लाइन के ऊपर एग्जिस्ट करते हैं. डियर स्टूडेंट, इस थ्योरम में हमने बताना है कि जब भी हम रियल लाइन के ऊपर कोई से दो रियल नंबर लें वेयर एक्स इज लेस देन वाई, एक्स और वाई कोई से भी दो हम रियल नंबर लें, तो इनके दरमियान किसी जगह पर एक रैशनल नंबर एग्जिस्ट करेगा, पी बिलोंगिंग क्यू. Bilfers, this is equal to m over n, right? M over n. So between any two real numbers, there exists a rational number. Between any two real numbers, there exists x is less than y. So then x is less than p is less than y. So this is what we need to prove. M over n q ko belong karega. It means it will be a rational number provided n is not equal to 0, m and n are integers, okay, this is the set of all integers, 0 plus minus 1 plus minus 2 and so on, right, this is set of all integers, so m over n, this is integer, and their greatest common divisor is equal to 1. That is, they are in the simplest form. Right, dear students? Hum is theorem ko prove karne ke liye Archimedean property ki help lenge. Dear student, hum is theorem ko prove karne ke liye Archimedean property ki help lenge. Archimedean property अभी हमने प्रूव की है. What is Archimedean property? Archimedean property ये है कि जब भी हम दो real numbers लें, उसमें से एक real number greater than 0 हो, तो फिर हमारे पास एक positive integer n exists करता है, such that nx is greater than y,
where x is greater than 0, and n belongs to the set of positive integers, right? So dear students, let's go for the proof of this theorem. Proof. Let x, y belongs to R, means real numbers, and x is less than y. Right, dear students? This implies this implies y minus x is greater than 0. Right? Dear students, so y minus x is greater than 0. Now, y minus x greater than 0, 1, and y minus x are real numbers. Okay, these are two real numbers, 1 and y minus x. These are two real numbers where y minus x is greater than 0 by the Archimedean property of real numbers there exist n belonging n such that n into y minus x is greater than 1. Okay, if you remember that x and y are real numbers, x is greater than 0, there exist n belonging n such that nx is greater than y. Okay, so this is Archimedean property. Dear student, either Archimedean property ko मैंने 1 और y माइनस x पे अप्लाई किया है, जहां पर y माइनस x मेरे ग्रेटर देन 0 है और 1 मेरे पास आर्बिट्रारी रियल नंबर है. राइट डियर स्टूडेंट, सो n इनटू y माइनस x इज ग्रेटर देन 0. दिस इंप्लाइज डियर स्टूडेंट्स ny माइनस nx इज ग्रेटर देन 1 और ny इज ग्रेटर देन 1 प्लस nx, or the same thing can also be written as 1 plus nx is less than ny. Okay, let's take this as our equation number 1. This is say equation 1. Okay, again consider nx and 1, these two are real numbers and 1 is of course greater than 0 by Archimedean property Dear student, अब मैं Archimedean property
इस पेयर ऑफ रियल नंबर्स पे अप्लाई करने लगा हूं जिसमें एनएक्स के बारे में मुझे मालूम नहीं है कि वेदर इट इज ग्रेटर देन जीरो और नॉट, बट वन के बारे में मालूम है कि इट इज ग्रेटर देन जीरो और ये दो रियल नंबर्स हैं. तो बाय आर्किमिडियन प्रॉपर्टी देयर एग्जिस्ट एम वन बिलोंगिंग एन सच दैट. डियर स्टूडेंट्स क्या होगा, होगा ये कि एम वन इंटू वन इज ग्रेटर देन एन एक्स. ओके, और इट कैन बी रिटन एज एन एक्स इज लेस देन एम वन. दिस इज से सेकेंड इक्वेशन. Dear student, again we are going to apply the Archimedean property. Now for the pair of points, again consider minus nx and 1. These are two real numbers where this 1 is greater than 0. Hence, by Archimedean property, there exist M2 belonging N such that. डियर स्टूडेंट क्या होगा कि एम टू इंटू वन इज ग्रेटर देन माइनस एन एक्स. चूंकि इंटीजर जो होता है वो पॉजिटिव रियल नंबर पे अप्लाई होता है, तो पॉजिटिव रियल नंबर वन है इस केस में, और दिस एम टू इंटू पॉजिटिव रियल नंबर विल बी ग्रेटर देन अदर रियल नंबर. और डियर स्टूडेंट्स आपको मालूम है कि अगर मैं दोनों साइडों को माइनस से मल्टीप्लाई करूं तो दिस गिव्स माइनस एम टू. तो नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करने से इनइक्वालिटी चेंज हो जाती है, इज लेस देन एन एक्स. ओके, सो दिस इज लेस देन एन एक्स, राइट डियर स्टूडेंट्स. सो दिस इज आवर थर्ड इक्वेशन. This is our third equation. Correct? Dear students, हमने three times Archimedean property को apply किया है. Dear students, अब अगर आप इस जगह पर combine करें equations 2 and 3, we get minus m2 is less than nx and nx is less than m1, right dear students, agar hum in two equations ko combine karte hain. Dear students, m1 and m2 hamare paas koi real numbers hain aur nx इन रियल नंबर्स के दरमियान लाई करता है. हेयर वी हैव ए रियल लाइन, देयर इज समवेयर एन एक्स, कोई रियल नंबर है, और ये लाई कर रहा है इन बिटवीन एम वन और सम इंटीजर माइनस एम टू के. तो डियर स्टूडेंट, जब भी कोई रियल नंबर हम रियल लाइन पर लेते हैं तो वो दो कंजेक्टिव इंटीजर्स के दरमियान लाई करता होता है. ओके, बिकॉज देखिए कि हमारे पास ये रियल लाइन है, हियर वी हैव समवेयर 0, 1, 2, 3, -1, -2 एंड सो ऑन. जहां पर भी हम कोई रियल नंबर लेंगे
तो वो किसी ना किसी दो कंजेक्टिव इंटीजर्स के दरमियान लाई करता होगा. सो यहां से मैं बता सकता हूं कि दिस इंप्लाइज देयर एग्जिस्ट एन इंटीजर m such that what will happen is m minus 1 is less than or equal to this nx and this nx is less than m. Right, dear students? Now, this is an important relation we have. Correct? Is relation ke ek part jo hai humare paas वो है m माइनस वन इज लेस देन एन एक्स. इसका एक पार्ट है हमारे पास m माइनस वन इज लेस देन एन एक्स और दूसरा पार्ट जो है दैट इज एन एक्स इज लेस देन m. राइट. सो इट हैज टू पार्ट्स. फ्रॉम दिस फर्स्ट पार्ट वी कैन राइट m इज लेस देन 1 plus nx. Okay? M is less than 1 plus nx. From this first part, we can bring this expression. And nx is less than m. Okay? Now, nx is less than m from here. Nx is less than m. M is less than 1 plus nx. Okay, from here. And 1 plus nx is less than, this is less than by the equation 1 if you just look at. If you just look at the equation 1, 1 plus nx is less than ny. By equation 1, 1 plus nx is less than ny. Okay? 1 plus nx is less than ny. This is by equation 1. Right? This implies, dear students, we just keep our required terms and leave unwanted term. Nx is less than m from here and m is less than ny. We just omit 1 plus nx, unwanted. M is less than 1 plus nx and 1 plus nx is less than ny. It means ki m is less than ny. So dividing all terms by n. Remember, this n belongs to this n and it is not zero, it is positive integer. Okay? Therefore, inequality will not change. Dividing all terms by n, we get what we get. That nx over n is less than m over n is less than ny over n, or x is less than m over n is less than y. Okay, this implies x is less than p is less than y, where p is equal to m over n is a rational number. Okay? This is a rational number because m and n are integers and n is not equal to 0. Right? Right? So, this proves that between any two real numbers there exist a rational number. This completes the proof.
Right, dear students? So here we have completed the proof of our second theorem, जिसमें हमने ये प्रूव किया है कि between any two real numbers there exist a rational number. Real line पे जब भी कोई से दो real number हम choose करेंगे तो उन दो real numbers के दरमियान हम एक rational number को ढूंढ सकते हैं. Right, dear students? Dear students, हम डेफिनेशन पर जाते हैं और हम कुछ बेसिक नोशंस डिफाइन करते हैं और फिर उनकी बेसिस के ऊपर हम फर्दर रिजल्ट्स को ट्राई करेंगे. सो सबसे पहले हम मैट्रिक्स स्पेस को डिफाइन करते हैं. डियर स्टूडेंट्स, इसको डिफाइन करने के लिए एक्चुअली इसकी हेल्प से हम डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स एंड बिटवीन पॉइंट एंड सेट एंड बिटवीन सेट्स कैलकुलेट करते हैं. सो डिस्टेंस को कॉन्सेप्ट को ओरिजिनेट करने के लिए हम एक मीट्रिक फंक्शन या डिस्टेंस फंक्शन डिफाइन करते हैं. इस मीट्रिक फंक्शन या डिस्टेंस फंक्शन को जब ग्राउंड सेट x के साथ लेते हैं तो वो x टुगेदर विद द डिस्टेंस फंक्शन मीट्रिक स्पेस कहलाता है. लिहाजा डियर स्टूडेंट्स, लेट्स डिफाइन इट इन ए वे डेफिनेशन. लेट x be a non-empty set. Okay? Let d from x cross x to R be a function which satisfy the following three properties. Number one, distance between x and y, d of xy means distance between x and y is equal, is always greater than or equal to zero for all x, y belonging x, and dxy is equal to zero if and only if x is equal to y. Right, dear students? So this is the first condition, the first property, the first axiom for this d. D is a function from the product space x cross x to R. From the product of xy, the elements of xy are ordered pairs x cross x. The elements of x cross x are ordered pairs. जब भी domain के element के ऊपर इस function को apply करेंगे तो जो resultant element आएगा वो real number होगा. This is defined always from x cross x to R over the set of real numbers. लेकिन वो real number जो है वो zero या से less नहीं होगा. It would be either greater or equal to zero, not less than zero, for every pair of points. जब भी हम x और y x के elements लेंगे तो उनके ऊपर जब d को apply करेंगे, this function को apply करेंगे, तो जो image होगा that image should be either greater or equal to zero. और जिस वक्त वो zero हो तो वो सिर्फ एक ही सूरत हो, if and only if जब x और y दोनों coincide कर जाएं. जब x और y different होंगे तो फिर हमारे पास इमेज जीरो नहीं होना चाहिए. सो दिस इज कन्वर्सली एज वेल. डियर स्टूडेंट, हियर इट इज द सिचुएशन. हमारे पास बिलफर्ज एक्स जो है वो भी आर है, तो इस जगह पर हमारे पास दिस इज आर, दिस इज आवर एक्स, दिस इज आवर एक्स, दिस इज
ओके दिस इज एक्स क्रॉस एक्स, इसमें हमारे पास सो दिस इज जीरो, दिस इज से वन, दिस इज से टू, हेयर दिस इज वन, दिस इज टू, ओके ये हमारे पास डोमेन है, एक्स क्रॉस एक्स है, और इस जगह पर हमारे पास रेंज है. दिस इज आर. जब भी हम सपोज दिस इज वन इंटू टू, दिस इज द पॉइंट वन एंड टू, जब मैंने इसके ऊपर अप्लाई किया तो मेरे पास जो आंसर आना चाहिए वो कोई पॉजिटिव रियल नंबर आना चाहिए, जो जो इसका इमेज है वो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए. ओके इसका इमेज जीरो नहीं हो सकता. क्यों? इसलिए कि एक्स वाई के इक्वल नहीं है. एक्स इज वन, वाई इज टू. जब एक्स इक्वल टू वाई हो, सपोज वन वन, ओके इसका इमेज जो है वो जीरो होना चाहिए, ये जीरो पे मैप करना चाहिए. ओके सपोज हियर वी हैव एन एलिमेंट, दिस विल बी इक्वल टू माइनस टू. दिस इज ए पॉइंट विच इज टू एंड माइनस टू. ओके इसका इमेज जब हम लें तो वो पॉजिटिव आना चाहिए, बिकॉज एक्स इज नॉट इक्वल टू वाई, एक्स और वाई डिस्टिंक्ट है. जब भी एक्स और वाई दोनों इक्वल हों तो इमेज जीरो हो, अगर इमेज जीरो हो तो इक्वल हो. दिस इज इफ एंड ओनली स्टेटमेंट, राइट. तो डिस्टेंस फंक्शन होने के लिए पहली कंडीशन ये है कि डी एक्स वाई ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होना चाहिए फॉर ईच एक्स वाई बिलोंगिंग एक्स, और ये उसी सूरत में इक्वल टू जीरो होना चाहिए जब एक्स इक्वल टू वाई है, एंड कन्वर्सली. सेकेंड कंडीशन डियर स्टूडेंट्स ये है कि डी ऑफ एक्स वाई जो है दैट मस्ट बी इक्वल टू डी ऑफ वाई एक्स फॉर ऑल एक्स वाई बिलोंगिंग एक्स. एंड द थर्ड कंडीशन इज डियर स्टूडेंट विच इज कॉल्ड ट्राइंगुलर प्रॉपर्टी, कि इफ एक्स वाई और जी तीन एलिमेंट्स हमने एक्स के लिए हैं तो फिर डी एक्स जी जो है दैट मस्ट बी लेस देन और इक्वल टू डी एक्स वाई प्लस डी वाई जी. ओके तो जब भी कोई फंक्शन इन तीन प्रॉपर्टीज को, इन तीन एक्सियम्स को सेटिस्फाई करता होगा, उस फंक्शन को डिस्टेंस फंक्शन या मीट्रिक ऑन द सेट एक्स बोलते हैं. ओके लेट दिस बी ए फंक्शन विच सेटिस्फाइज द फॉलोइंग प्रॉपर्टीज, देन डी इज कॉल्ड डिस्टेंस फंक्शन. सो इफ डी इज सेटिस्फाइंग ऑल दीज थ्री एक्सियम्स वन टू एंड थ्री, देन डी इज कॉल्ड डिस्टेंस फंक्शन और मीट्रिक ऑन ए सेट एक्स, एंड दिस एक्स टूगेदर विद दिस डी इज कॉल्ड मीट्रिक स्पेस. राइट डियर स्टूडेंट्स, डियर स्टूडेंट्स हियर वी डिफाइन नेबरहुड ऑफ ए पॉइंट इन ए मीट्रिक स्पेस. डियर स्टूडेंट वी डिफाइन नेबरहुड ऑफ ए पॉइंट इन ए मीट्रिक स्पेस. सपोज हियर वी हैव ए ग्राउंड सेट एक्स, एंड टूगेदर विद द डिस्टेंस फंक्शन डी विच इज कॉल्ड ए मीट्रिक स्पेस, वी हैव ए पॉइंट पी ऑफ द ग्राउंड सेट एक्स. नेबरहुड ऑफ ए पॉइंट पी इज द सेट एन आर पी. वी डिफाइन एन आर ग्रेटर देन जीरो विच इज कॉल्ड रेडियस ऑफ द नेबरहुड, देन एन आर पी, दिस एन नेबरहुड ऑफ रेडियस आर ऑफ द पॉइंट पी
is the set of elements q belonging x ऐसे q जिनके डिस्टेंस फ्रॉम द फिक्स पॉइंट p लेस देन r हो. ओके, सो दिस कलेक्शन ऑफ एलिमेंट्स ऑफ x इज कॉल्ड नेबरहुड ऑफ द पॉइंट p. सो वो पॉइंट्स जो इस सर्कल के अंदर अंदर लाई करेंगे, उन पॉइंट्स का डिस्टेंस, उन पॉइंट्स का डिस्टेंस इस q से लेस देन r होगा. वो पॉइंट्स जो इसके सर्कमफेरेंस पे लाई करेंगे उनका डिस्टेंस इस p से इक्वल टू q होगा. सो वो वाले पॉइंट जो इसके सर्कमफेरेंस पे लाई करते हैं वो इस नेबरहुड के मेंबर्स नहीं हैं. सिर्फ दोस q आर मेंबर्स ऑफ दिस नेबरहुड nrp जिन q के डिस्टेंस इस p से लेस देन r है, और सिर्फ वही q पॉसिबल हैं जो इस सर्कल के अंदर अंदर लाई करते हैं. सो जब भी हम किसी पॉइंट का नेबरहुड लेते हैं तो दिस नेबरहुड इज द सेट ऑफ पॉइंट्स ऑफ द ग्राउंड सेट हुज डिस्टेंस फ्रॉम द फिक्स पॉइंट पी इज लेस देन रेडियस. दिस आर इज कॉल्ड, डियर स्टूडेंट्स, रेडियस. द नंबर आर इज कॉल्ड रेडियस ऑफ दिस नेबरहुड, एंड पी इज द पॉइंट अबाउट विच द नेबरहुड इज गोइंग टू बी evaluated. A neighborhood of a point P is a set NRP consisting of all points Q such that distance between PQ is less than R. The number R is called radius. It is always greater than 0, always greater than equal to 0. R is called radius. Okay. And NRP is the collection of subsets of X. Okay, dear students, hum define karte hain, note karte hain, note that in R1, real line ke upar, which is called R1, okay, this is called R or R1, okay, minus infinity to infinity. Jo neighborhood hote hain points ke, वो ओपन इंटरवल्स होते हैं. ओके ओके, एन आर पी इज, दिस इज पॉइंट पी ऑन द रियल लाइन, दिस इज पी प्लस आर एंड दिस इज पी माइनस आर. दिस इज इक्वल टू ओपन इंटरवल पी माइनस आर एंड पी प्लस आर ऑन द रियल लाइन, ऑन द रियल लाइन. नेबरहुड शॉर्टली एनबीडी लिखते हैं, ऑफ ए पॉइंट इज एन ओपन इंटरवल. आपको डियर स्टूडेंट्स खूब मालूम है कि जो ओपन इंटरवल होता है उसमें एंड पॉइंट्स शामिल नहीं होते. All those points which are lying in between P minus R and P plus R. So, all those points which are strictly lying in between P minus R and P plus R. Okay? So, this is the neighborhood of the point P. Correct? This is the collection of those subsets, those elements of the real line which are in between P minus R and P plus R. So this is actually can be expressed as open interval P minus R and P plus R. This is in this case neighborhood of the point P of radius R. Right? Dear students, if we are in the plane, this is R2. This is plane. This is R, this is R, so this is R2. जब R2 हम लेते हैं तो इसमें जो नेबरहुड होता है वो ओपन डिस्क होती हैं.
दीज आर ओपन डिस्क, जिस पॉइंट का भी हम नेबरहुड लेंगे तो वो हमारे पास सर्कल होगा, ओके, विथ सेंटर एट ओरिजन, और ऑल दोज पॉइंट्स विच आर लाइंग इनसाइड द सर्कल, इंटीरियर ऑफ द सर्कल, ओके, दिस इज कॉल्ड ओपन डिस्क, एन आर पी, ओके, दिस इज ओपन डिस्क इन दिस केस, करेक्ट डियर स्टूडेंट्स? डियर स्टूडेंट्स, इसको हम रीराइट करते हैं, डियर स्टूडेंट, दिस इज आर टू, हेयर वी हैव ए पॉइंट, इस पॉइंट का जब नेबरहुड लेंगे तो इट विल बी एन ओपन डिस्क विथ सेंटर एट पी एंड रेडियस आर, ओके, पी एंड रेडियस आर, दिस इज पॉइंट पी, दिस इज डिनोटेड बाई एन आर पी, ओके, दिस इज ए सेट ऑफ एलिमेंट्स एक्स वाई ऑर्डर्ड पेयर्स, बिकॉज दिस इज आर, दिस इज आर, इस आर टू में जब भी एलिमेंट्स लेंगे वो ऑर्डर्ड पेयर्स होंगे, सच दैट दिस इज इक्वल टू एक्स नॉट वाई नॉट, सच दैट डिस्टेंस बिटवीन, दिस इज पॉइंट क्यू, पी एंड क्यू इज लेस देन आर, ओके, then this can be written as this d of pq is distance between x naught y naught and xy is less than r, it means x naught minus x square plus y naught minus y square and square root, this is less than r, or x naught minus x square plus y naught minus y square is less than r square, which is interior of a circle. Right, dear students, which is interior of a circle. Dear students, this is what we already have proved. We define limit point of E, then P is called isolated point of E. Okay? If P is not a limit point of E, then P is called isolated point of E. Okay? Here you remember limit point of a set. Okay? Okay? This P is called, P belonging X is called limit point of the set E contained in X if for every neighborhood N of P contains at least one point of E other than P, that is N P intersection E minus P is not equal to phi. Right, dear students? Dear students, in this lecture we have proved two theorems. First is called Archimedean property and second is between two real numbers there exists a rational number. Thank you very much,
डियर स्टूडेंट्स।